बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लबनान का शहर बैरूत धमाकों से लरज़ उठा। चंद ही मिनटों में करीबी इमारतें राख का ढेर बन गईं। लबनान की तारीख़ में ये खौफनाक धमाके, कई ज़िंदगियाँ निकल गए और अब पूरा लबनान इन धमाकों से खौफज़दा है। कई लोग इन धमाकों से अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए और कई ज़ख्मी हुए। लबनान की सूरत में मुसलमानों के ऊपर कड़ा वक्त आया है। लबनान की तारीख़ में ये सबसे बड़े धमाके हैं। अब ये सूरत हाल है कि लबनान की कैपिटल बैरूत की जानब से ये खबर आई है कि जो पोर्ट के करीब डाउनटाउन एरिया है, वहाँ पर जो धमाके हुए उसने पूरे लबनान को हिला कर रख दिया है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतने ख़तरनाक धमाके थे कि पूरा इलाका लर्ज़ उठा। धमाके इतने ख़तरनाक थे कि आप अंदाज़ा कर लीजिए कि 240 किलोमीटर दूर साइबेरियस है जो आइलैंड का इलाका, वहाँ तक ये धमाकों की आवाज़ सुनी गई है। मज़ीद वीडियो को डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। इस सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन धमाकों के पीछे इसराइल का हाथ है? क्या ये धमाके इसराइल ने करवाए हैं? अगर इसराइल की ऑफिशियल स्टेटमेंट को देखें तो इसराइल ने मुकम्मल इस बात से डिनाई किया है कि इन हमलों में हमारा हाथ नहीं है। ये इतना ख़तरनाक और इतना खौफनाक हमला था कि लबनान के हेल्थ मिनिस्टर हमाद हसन ने कहा है कि यहाँ से एक शिप जा रहा था जो उसका बुरी तरह हमला हो गया पोर्ट पर। हमाद हसन का कहना था कि ये इसी की कारस्तानी है। दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये हमला इतना ख़तरनाक, इतना खौफनाक था कि इन हमलों की आवाज़ 240 किलोमीटर दूर साइबेरियस के आइलैंड तक सुनी गई थी। तो ये कहना कि ये एक काम शिप के हमले से हुआ है तो ये बात सरासर गलत है। अगर एक जहाज़ तबाह भी हो जाए तो उसके तबाह होने से करीब के इलाके इतने तबाह नहीं होते जितना कि बैरूत का शहर तबाह हो गया है। आप सब लोग न्यूज़ में भी इन हमलों की फुटेजेस देख रहे होंगे। आप सब देख रहे होंगे कि जिस जगह धमाके हुए वहाँ पर पहले छोटे छोटे धमाके हो रहे थे। ऐसा लगता है कि पहले से ही उस जगह यानी अंडरग्राउंड कोई ऐसा मवाद रखा हुआ था जिसके फटने से पूरा शहर लरज़ गया। अगर ये कहना कि ये शिप की कारस्तानी है तो ये बात सरासर ही गलत है। इसराइल के लोग ये कह रहे हैं कि इस जगह हिजबुल्लाह की बारूद की फैक्ट्री थी, लगता है कि उसी ने ही हमला करवाया है। और इसराइल के लोगों ने कहा कि इस फैक्ट्री में मौजूद मवाद फटा और धमाके हुए। और जो मुल्क इसराइल के ख़िलाफ़ हैं वो कह रहे हैं कि ये हमला इसराइल ने करवाया है। और लबनान के शहरियों का कहना था कि इस जगह एक मिसाइल को गिरते हुए देखा गया है, लेकिन फिर हिजबुल्लाह और इसराइल मुकम्मल इस बात से डिनाई किया है कि इन हमलों में हमारा बिल्कुल हाथ नहीं है। ज़्यादातर ममालिक का ये कहना है कि इन हमलों के पीछे इसराइल का हाथ है क्योंकि इसराइल टेक्नोलॉजी में इतना आगे निकल चुका है कि वो चाहता है कि इसराइल का खोया हुआ मुकाम दोबारा हासिल करे और वो ग्रेटर इसराइल बनाने में किसी भी हद तक जा सकता है। और जो इसराइल ने लबनान पर हमला किया, इसराइल ये बताना चाहता है कि उसने ग्रेटर इसराइल की बुनियाद रख ली है लबनान पर हमला करके। दोस्तों, ये हमला इतना ख़तरनाक और खौफनाक था कि इसके करीब की इमारतें भी तबाह हो गईं, जिससे काफ़ी जानी नुकसान हुआ और काफ़ी माली नुकसान भी हुआ। और इस तरह के हमले उसने ईरान पर भी किए थे। जब ईरान एटमी हथियार और मिसाइल बना रहा था तो इसराइल ने फाइटर जेट ईरान में घुस के और वहाँ पहुंचकर ईरान के एटमी हथियारों पर हमले किए, जिसके बाद ईरान ने चीन से मदद तलब की। और इसराइल टेक्नोलॉजी में इतना आगे निकल चुका है कि उसको पता था कि ईरान के पास रेडार सिस्टम ही इतना कमज़ोर है कि जब हमारे जहाज़ ईरान के अंदर घुसेंगे तो उसको पता ही नहीं चलेगा। ऐसा ही हुआ जब ईरान के अंदर फाइटर जेट घुस के तो उन्होंने हमला किया। हमला करने के बाद वो वापस अपने मुल्क वापस चले गए, लेकिन ईरान को जो पता भी नहीं चला कि हमारे मुल्क में हुआ क्या है। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसराइल टेक्नोलॉजी में इतना आगे निकल चुका है कि वो हर जंग हथियारों से नहीं बल्कि कुछ जंगें तो वो वबा के ज़रिए भी फैला रहा है। जैसे कोरोना जैसी वबा के पीछे भी इसराइल का हाथ और इसके साइंटिस्ट का हाथ है। इसराइल का इतना शातिर दिमाग है कि वो पहले लोगों को वबा में मुब्तला करके उन पर जंग मुसल्लत करता है। और इसराइल का ये मंसूबा है कि वो ग्रेटर इसराइल को मुकम्मल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। लबनान में पहले से ही कबाइलिज़म चल रहा है। इसराइल को पता है कि एक दिन अरब ममालिक के तख्ते उलट जाएंगे और उसके बाद हम वहाँ जाकर अपनी हुकूमत कायम करेंगे और ग्रेटर इसराइल की बुनियाद रखेंगे।
اور موجودہ حالات کو دیکھیں تو ایسا ہوتا یقینی نظر آ رہا ہے۔ اسرائیل نے پہلے تو لبنان کو ٹارگٹ بنایا اور اس کے ساتھ ساتھ وہ دوسرے اسلامی ممالک کو اپنی لپیٹ میں لے گا۔ لبنان کے جو ہیلتھ منسٹر نے سٹوری سنائی ہے وہ سٹوری بس دھماکوں کو کور اپ کرنے کی حد تک تھی، لیکن ساری دنیا جانتی ہے کہ اس کے پیچھے اسرائیل کا ہاتھ ہے، اور وہی ہے جو یہ کام کروا کر گریٹر اسرائیل کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند ہے اس کو لائک کر دیں اور منیب وائس کے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔